नमस्कार सर, मेरा नाम शोएब अख्तर है। मैं बीकानेर से हूँ। मेरे को काफ़ी टाइम से सांस की दिक्कत, एलर्जी हो रही थी। काफ़ी टाइम से मतलब इधर उधर मैंने इलाज करवाया तो अच्छा रिस्पांस नहीं था। 10 दिन 15 दिन मेरे को अच्छा लग रहा था, फिर मेरे को क्या मतलब वापस वही दिक्कत हो रही थी। दवाई जैसे छोड़ता था मेरे को वापस वही दिक्कत हो रही थी। मैं डॉक्टर शारदा हॉस्पिटल आया तो मेरे को इलाज कराया। मैंने मतलब काफ़ी टाइम से मतलब महीने 2 महीने मैंने कंटिन्यू रखा। फिर उसके बाद मेरे को अच्छा लगने लगा। टोटल मैंने 4 महीने मतलब 5 महीने मतलब मैंने दवाई ली है। मेरे को अब अच्छा लग रहा है। अब मेरे मतलब इतनी दिक्कत नहीं आ रही है, मतलब बहुत कम हो रहा है। अब मेरे ना मतलब सांस की भी दिक्कत नहीं है, ना मेरे को मतलब एलर्जी हो रही है, ना मेरे को अब धूल मिट्टी इतना मतलब हो नहीं रहा है। मतलब एकदम मैं परफेक्ट हूँ। धन्यवाद करता हूँ डॉक्टर शारदा आयुर्वेदिक हॉस्पिटल को। थैंक यू।